हमारे भोजपूरिया स्टार्स हैं जो हमेशा लाइम लाइट में रहते हैं जी हाँ, अभी कुछ रोज पहले आपने देखा होगा कि उन्होंने अपने दर्शकों के लिए कितनी कड़ी मेहनत के और होली के बहुत ही सारे अच्छे-च्छे प्रोग्राम के फिर वो चाहे पवन सिंग हो, खेसारी हो, दिनिस लालियादों निरहुआ हो, अक्ष्रा हो या फिर भोजपूरी जगत की कोई भी बड़ी सिलेब्रिटी हो सभी ने अपने फैंस के लिए उन्हें अच्छा फिल कराने के लिए जिस तरह से वो मेहनत करते हैं वो काविले तारीफ है अब ऐसे में हमारे भोजपूरी अस्टास जो थे, कुछ को तो टाइम मिला, वो अपने घर जाकर हो ली सिलेब्रिट के, लेकिन कुछ के हिससे ये खुशी नहीं आए जिन में से एक है हमारे खेसारी लाल यादो जो की अलहाबाद में अपनी फिल्म आशकी की शुटिंग कम्प्लीट कर रहे हैं, वहीं दिनेस लाल यादो निरहुआ भी अपने घर नहीं जा पाए यहाँ पवन सिंग ने अपने घर आरा में ही जाकर अपनी फैमली के साथ सेलिब्रेट की हो ली, वैसे लोग तो ये सोच रहे थे कि पवन सिंग इस बार अपनी पत्नी के साथ होली सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन ये हो नहीं पाया और पवन सिंग अपनी पत्नी के साथ होली सेलिब्रेट नहीं कर पाया, जिबकि उनकी पत्नी अपने परिवार वालों के साथ, यानि अपने माई के वालों के साथ, अपने भाईयों के साथ, बहलों के साथ होली सेलिब्रेट करती हुई, जोती सिंग नजर आई, और उन्हो और बती जो ने सोशल मीडिया का सहारा लेते हुए पवन सिंग की कई तस्वीरे पोस्ट की जिससे ये पत कि पवन सिंग ने उतने खास तरीके से तो होली सेलिबरेट नहीं की हो शकता है कि इसकी वज़य हो पवन सिंग बैक्ट होली प्रोग्राम की शूटिंग कर रहे हुँ इसलिए होली उन्होंने इतनी बहतरे नंग से सेलिबरेट नहीं की क्योंकि हर साल इतने जादा प्रोग्राम पवन सिंग नहीं करते थे जितना इस साल उन्होंने किया है खेर आपको हम यह बता देते हैं पवन के फैंस जितने हैं उनको ये इंतजार था कि इस बार कि होली पवन अपनी पत्नी के साथ ही खेलेंगे, अपने सारे गिले सिक्वे मिटा कर, लेकिन ये जो दूरी है वो कम होने का नाम नहीं ले रही है, पवन और उनके पत्नी जोती के रिस्तों में अभी भी उसी तरह से कड़वाहट है, उम्मीद करते हैं कि समय के साथ साथ ये मिठास में बदल जाएगी और आपको ये भी बता दे कि पवन सिन के गाने लहंगा लसलस करता को बहुत सुना गया है होली में और इसने एक नया रिकॉर्ड भी बनाया है, भुचपुरी जिगत की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना फिल्कुल ऑ पन्हे भी जो और मसालेजड बनाया है होली